अगर आपके पास भी एक प्लांटेड टैंक है तो ये 3 चीज आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि ये डोंट बाय फर्स्ट एक्वेरियम बिफोर वॉचिंग दिस वीडियो पार्ट 10। पहला है ट्वीजर। प्लांट्स को सबस्ट्रेट में बरो करने के लिए आपको चाहिए होगा एक ट्वीजर। इसकी मदद से बिना टैंक में हाथ डुबाए आप काम कर सकते हैं। दूसरा है सीजर। समय के साथ साथ प्लांट्स का ट्रिमिंग करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आपके पास एक सीजर होना ही चाहिए जिससे आप इजिली प्लांट्स को ट्रिम कर पाएंगे। तीसरा है सैंड फ्लैटनर। इसकी मदद से आप लोग अनइवन सबस्ट्रेट को लेवल कर सकते हैं, जो आपके एक्वास्केप को काफी ज्यादा प्रोफेशनल लुक देगा। एक्वास्केपिंग टूल खरीदने के लिए अंडर वाटर नेचर इंडिया के वेबसाइट को चेक करिए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।